हेलो गाइस, जैसा कि आप सब देख सकते हैं हमारे हुजैफ भाई आए हुए हैं घर पे और ये गाड़ी की आवाज़ निकाल लेते हैं। कौन कौन गाड़ी की आवाज़ निकाल लेते हैं, नाम बताना चाहें? कावासाकी ZX-10R, कावासाकी निंजा H2R और ट्विन टर्बो GTR मॉडिफाइड। बस इतनी ही निकाल पाते हैं, तो कुछ सुनाना चाहेंगे? जो साथ निकलती हैं बहुत सारी, वो भी निकाले थे। अच्छा, तो क्या सुनाना चाहेंगे आप इस पे? सारी सुनाएंगे। अच्छा, और पहली बात तो चैनल को सब्सक्राइब करें मेरे। जी जी जी। किस नाम से? ऑफिशियल अजान। नहीं, अजान व्लॉग 09 नाम से। तो निकालना स्टार्ट करिए। पहले कावासाकी ZX-10R। आयो रे माँ। तो गाइस, इनका तेल खत्म हो गया है रास्ते ही में, स्टार्ट नहीं कर पा रहे हैं। पागल हो गए गाइस। टिकटॉक ये हो। तो गाइस, ये पागल हो चुका है। दिखाइए ब्लॉग। चलो अच्छा, फिर से आप बनाना चाहेंगे, फिर से आप निकालिए कि हम साथ में ब्लॉग दिखाइए। ब्लॉग क्या दिखा दे, ऐसे ही बताइए। GTR स्काईलाइन। और GTR मॉडिफाइड ट्विन टर्बो। और हमें कावासाकी निंजा H2R। ऐसा देख रहे, वो अलग ही लेवल का बंदा था। तो हेलो गाइस, जैसा कि आप सब देख सकते हैं हमारे हुजैफ भाई घर पे आए थे, तो इन्होंने वो काफ़ी अच्छी बाइक की आवाज़ निकाल भी लेते हैं। और बिना देरी करते हुए यहीं पे करते हैं व्लॉग का एंड। और हुजैफ भाई की जो इंस्टाग्राम की आईडी है वो किस नाम से भाई? इट्स हुजैफा.-.खान। सब सुन लेते। और हमारे हुजैफ भाई को जो भाई फॉलो नहीं कर रखे हैं वो फॉलो कर लें। और भाई, हमारे व्लॉग के बारे में कुछ कहना चाहेंगे? ये गाइस कॉमेडी बाइक व्लॉग होने वाला है और इन भाई के पास बहुत टैलेंट है, जैसा कि आप सब देख रहे होंगे यूट्यूब पे। जितने भी लोग मुझे सब्सक्राइब करें, वो सब ना करे हैं जो, वो भी सब्सक्राइब कर लें। और जो मुझे व्लॉग में पसंद कर रहे हैं उनके लिए थैंक यू। और बाकी हमारे हुजैफ भाई देख सकते हैं। देख तो कैसे शर्मा रहा। ओफो गाइस, तो ये मेरे कान में बोल चुके हैं कि मैं ट्रेडर भी हूँ। और बाकी इनको आप लोग सपोर्ट करिए। ट्रेडिंग में सीख रहे हैं, अभी तो यहीं सीख रहे हैं बहराइच में, बाकी ये लखनऊ भी जाना चाहते हैं सीखने के लिए। ऐसा है कि नहीं है? दुबई जाना चाहते हैं। दुबई जाना चाहते हैं। और कार का नाम बता दीजिए इनको। BMW कौन सी? M5। थोड़ा तेज बोलना चाहेंगे? BMW M5 कॉम्पिटिशन। BMW M5 कंपटीशन। तो हेलो गाइस, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़। मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में। आज का व्लॉग यहीं पे करते हैं एंड। और हुजैफ भाई की जो वीडियो देख रहे होंगे या हमारी वीडियो जो देख रहे होंगे, वो भी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा हुजैफ भाई का। ये देखिए, हुजैफ भाई हर जगह मजाक करते हैं। चलिए ठीक है, यहीं पे करते हैं, बाय, अल्लाह हाफिज़।